जैसा होगा अन्न वैसा होगा तन और मन। तो आप अपना अन्न सुधारो, अपना खाना सुधारो। आंवले में एप्पल से विटामिन सी 6 गुना ज्यादा होता है, विटामिन ए 11 गुना ज्यादा होता है, B12 3 गुना ज्यादा होता है। तो आप बताओ एन एप्पल ए डे होना चाहिए या एन आंवला ए डे होना चाहिए? तो मैं आपसे पूछता हूं, एक हाथ में आंवला पकड़ो, एक हाथ में बर्गर पकड़ो और अपने मन से पूछो कि तू मुझे क्या देगा, तू मुझे देगा। अपने आप आंवले वाला आंसर इधर आएगा, बर्गर वाला आंसर इधर आएगा। मतलब होश में खाओ, होश पूर्वक जियो, होश में सांस लो। आपको पता ही नहीं है, आप बेहोश जिंदगी जी रहे हो और पता नहीं कुछ भी खाने चले जाते हो पूरे दिन के अंदर।